पे 2 बंदों की ज़रूरत है, जिनको वाक़ई में थोड़ा बहुत मोबाइल रिपेयरिंग का काम आता हो, आईसी लेवल पे काम करना जानते हो, तो हमें उनकी ज़रूरत है। और ये नहीं है मैं सैलरी बेस पे नहीं रखने वाला, ये आपको ये फ़ायदा है, परसेंटेज पे होगा इंशाल्लाह। आप जितना काम करोगे, काम के हिसाब से काम अल्हम्दुलिल्लाह है। तो जो बंदा इंटरेस्टेड हो मुझे इनबॉक्स करे, जिसको काम आता हो। ज़रूरी हमें वो इम्पोर्टेड है जो लैंडी कराची के अंदर हो, जिसका आना करीब हो। टाइमिंग ये है हमारी दुकान की, सुबह 12 से रात 12 बजे तक, कई दफ़ा 1 भी बज जाता है, काम के ऊपर होता है। तो भाई जिस बंदे को इंटरेस्ट हो वही मैसेज करें, टाइम पास करें यार। मेरे पास मैसेज ना करे, कम से कम हमारे पास 50 मैसेज डेली होते हैं, हर बंदे को रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं होता। तो भाई बराए मेहरबानी जिस बंदे को होता है ज़रूरत है, जो काम करना जानता है वो ही मैसेज करे और कोई ना करे।